क्या आपको पता है, जापान एक ऐसी लिफ्ट बना रहा है जिसके जरिए इंसान अंतरिक्ष में जा सकेंगे। जापान इस लिफ्ट पर साल 2025 तक काम शुरू करने जा रहा है। वैज्ञानिकों ने इस लिफ्ट की लंबाई 96,000 किलोमीटर बताई है और इस स्पेस एलिवेटर को सपोर्ट देने के लिए अंतरिक्ष में 2 स्पेस स्टेशन बनाए जाएंगे। ये लिफ्ट इंसानों के साथ साथ उनके जरूरी सामान को भी अंतरिक्ष में ले जाएगी। इस स्पेस लिफ्ट की लागत लगभग $7 बिलियन होगी, क्योंकि इसके निर्माण में दुनिया की सबसे मजबूत केबल का उपयोग किया जाएगा, जो स्टील से 20 गुना मजबूत होगा, और ये लिफ्ट 20 टन का वजन आराम से उठा लेगा।